फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे एक नए ब्लॉग में। एंड इस ब्लॉग की शुरुआत हो रही है जम्मू नरवाल में। नरवाल में किस कारण से आया है, जो हमारी गाड़ी है इसमें थोड़ा इशू आ गया है फ्रेंड्स। तो आज हमारी TUV में एक और सीन हो गया है। ये देख लीजिए, जो प्रोपेलर शाफ्ट का बेयरिंग होता है ये ख़राब हो गया है, तो उन्होंने नया लाया है, इसको चेंज करवाते हैं। एंड ये जो बेयरिंग है इसका प्राइस है 1800 रुपीज़। एंड ये यहाँ नीचे लगता है शाफ्ट में, ड्राइव शाफ्ट में। इसमें बड़ी गंदी आवाज़ हो रही थी, तो अभी हम इसको रिप्लेस करवाते हैं। एंड मिलते हैं आपसे नेक्स्ट शॉट। महिंद्रा के लाइनअप में ये पार्ट्स जो होते हैं शाफ्ट के, इस कंपनी के आते हैं MSL के। एंड इस पार्ट में देख लीजिए किसी गाड़ी में लगता है। एंड इसकी प्राइस ये है, मैंने कंसेशन पे 800 कर लिया है। तो फ्रेंड्स, ये है हमारा डिफेक्टिव पार्ट, जो बिल्कुल कट गया है ये। एंड हालत देखो क्या हो चुकी है इसकी। अब इसको निकालेंगे इसमें से, बिल्कुल टोटल डैमेज है ये। एंड इसकी वजह से बड़ी बेकार आवाज़ आ रही थी गाड़ी में से। न्यू वाला फिट करेंगे फिर देखेंगे सीन। एंड ये तो गाइस, अभी हमारा नया वाला फिट हो चुका है। फिर पुराने वाली काफ़ी बुरी कंडीशन थी। एंड ये शाफ्ट जो है जोड़ रहे हैं। एंड ये करेंगे फिट एंड निकलेंगे हम यहाँ पे। एंड ये तो वैसे पार्ट की डिटेल आप देख लीजिए। ये प्रोपेलर शाफ्ट असेंबली, महिंद्रा कंपोनेंट्स, ज़ाइलो इसमें लगता है। एंड ज़ाइलो, स्कॉर्पियो, बोलेरो, इनको पता नहीं, सारों के सेम पार्ट्स लगते हैं। एंड इसका आप देख लीजिए, इसकी MRP है। एंड ये MSL के द्वारा बनाया जाता है। एंड ये है हमारा ओल्ड पार्ट, पूरी ख़राब हो चुका है। इसकी कंडीशन देख लीजिए क्या हो चुका है। एंड इससे बड़ी गंदी आवाज़ आ रही थी, कितना कट चुका है। एंड इसके अंदर गोलियाँ हैं यहाँ पे। एंड यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ, इस पर भी देख लीजिए MSL लिखा हुआ है। तो बिल्कुल ओरिजिनल जेन्युइन कंपोनेंट हमने लगवाया है MSL का। तो इसका पार्ट नंबर ये कुछ है MSL SM004। सो ये जो है ड्राइव ट्रेन के बेयरिंग लगती है इसमें TUV में। एंड इसका रबड़ कट चुका है, इसमें आवाज़ काफ़ी गंदी आ रही थी, मेटालिक आवाज़ आ रही थी। एंड घिसने से पूरा अलग हो चुका है। सो अब ये है स्क्रैप पीस, तो इसको हम स्क्रैप में दे देंगे। कोई आधे किलो का तकरीबन ये। तो ये मैंने लाया था 1800 रुपये का। एंड 500 रुपीज़ मैंने इसकी लेबर थी फिक्स करने की। सो 2300 में आपका ये MSL का पूरा है, सॉरी MSL नहीं, ड्राइव ट्रेन का बेयरिंग चेंज है। यहाँ पे बीच में MSL लिखा हुआ है। एंड ये है इसका, यहाँ पे आप देख लीजिए 339403। एंड यहाँ पे भी पार्ट नंबर डिफरेंट होते हैं, क्योंकि सेम नहीं होते हैं। ये अलग यूनिट का है, ये 2018 मैन्युफैक्चर्ड है। एंड ये है 2023 मैन्युफैक्चर्ड। सो ये पार्ट का डिफरेंस है। एंड इंटरनली आप यहाँ पे देख लीजिए, मैं आपको दिखा देता हूँ, थोड़ा मैं इसको झाड़ता हूँ। तो ये देख लीजिए मेटालिक पार्ट्स, तो ये घिस के कट गए थे। एंड इसमें ग्राइंडिंग नॉइज़ आ रही थी, मैं आपको दिखा दूं कैसी आवाज़ आ रही थी। वो क्लिप भी मैं इसमें अटैच कर दूंगा। पहले वो डायग्नोज नहीं हो रही थी वो आवाज़, तो मैंने जिस लोकल बंदे को दिखाया था उसने कहा कि टर्बो का इशू है, बट वैसा कुछ था नहीं। तो मैं आपको वो आवाज़ भी दिखा दूँ। तो अगर आपकी गाड़ी में वैसी आवाज़ आए तो आप इसको एक बार ज़रूर चेक करवा लेने, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो गाइस, करते हैं इस व्लॉग को यहीं पे एंड। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।